Hello students, now we have standard 9 English, we have textbook, we have poem The Lake of Innisfree. This poem reflects on the tranquility of life. In fact, living in a cottage is quite different from fast and hectic life. We can enjoy nature when there is a peace of mind, but real peace is impossible in a city. We can find it in a solitary place only. इसके कहने का तात्पर्य यह है कि इस कविता में बहुत अच्छी तरीके से दिखाया गया है कि जीवन में शांति को प्रतिबंधित करती है। वास्तव में कुटिया में जब व्यतीत करना भागदौड़ वाले जीवन में पूर्णतः हम अलग रह सकते हैं, और प्रकृति का आनंद तो हम तभी उठा सकते हैं जब हमारे मन में शांति हो। लेकिन शहर की जब जिंदगी होती है तो शहर की जिंदगी में शांति होना असंभव है। हम इसे केवल शांत स्थान पर ही प्राप्त कर सकते हैं, और शांति हमें तभी मिल सकती है। दिस पोएम वेल नोन एक्सप्लोर्स द पोएट्स लॉन्गिंग फॉर द पीस। इस पोएम में बहुत अच्छी तरीके से कहा गया है कि हमें शांति चाहिए। ट्रैंक्विलिटी ऑफ इनिस्फ्री, ए प्लेस वेयर ही स्पेंट अ लॉट ऑफ टाइम एज अ बॉय। वो जब छोटे थे तब वहाँ पे बहुत टाइम बिताया करते थे। दिस पोएम इज वन काइंड ऑफ लिरिक। और इस पोएम में कवि ये कहना चाहते हैं कि इनिस्फ्री एक ऐसी जगह है जो एक द्वीप है, आयरलैंड है। वहाँ पे एक छोटी कुटिया बना के वो वहाँ रहना चाहते हैं, और वहाँ नौफलियों की पंक्तियों और मधुमक्खियों का छत्ता होगा, प्राकृतिक वातावरण होगा, शांति में वो अकेले से वो वहाँ रहना चाहते हैं। उसकी इच्छा ग्रामीण क्षेत्र में सहज जीवन व्यतीत करने की है। अंततः कवि इस पोएम में कहते हैं कि नित्य रात्रि में वो झील के पानी के पास रहेंगे, और झील का पानी जब किनारे से टकराएगा तो वो उसकी बहुत अच्छी आवाज सुनना चाहते हैं, जो कि शहर में संभव नहीं है, जहाँ पे भीड़ भाड़ वाली जगह होती है। इनिस्फ्री एक वहाँ से मधुर मेलोडियस साउंड वहाँ से प्राप्त होगी। पेड़ों की सरसराहट उसे बहुत अच्छी लगती है, और स्वयं को बसों और खड़खड़ाहट आवाज से सिटी के जो भीड़ भाड़ वाली जो जगह है वहाँ से वो अपने आप को थोड़ा अलग रखना चाहते हैं। The poet says that he is going to Innisfree to build a small simple hut. He will have 9 bee rows and a honey bee hive. He wants to live alone in peace with nature. He has desire to enjoy the slow peace of countryside living. At last the poet speaks that every night he hears the lake water lapping against the shore. Even though he lives in a city with crowded place, he is drawn to the rural sounds of Innisfree. The poet is attracted to the sounds made by the rustling trees. Of course, he has desire to keep himself aloof from the bustling sound of buses for some time.